1 2 3 और ये 4 केबल है। जबरदस्त। ओरिजिनल 3 एम्पेयर की केबल सिर्फ 95 में। ठीक है। जो इसमें मतलब कि लिखा हुआ वो अंदर होगा, इस चीज की वारंटी है। अच्छा। 3 एम्पेयर लिखा हुआ 3 एम्पेयर होगा, 2 एम्पेयर लिखा हुआ 2 एम्पेयर होगा। ये आपने आईफोन में लगाने के बाद आईफोन की हैंड फ्री चलाओ और चार्जिंग करो। जबरदस्त। ये कौन सा केबल है? ये एंड्रॉइड की केबल है। एंड्रॉइड की। जी ठीक है। 45 रुपए की केबल है। 45 रुपए। 45 इसके अंदर ये जबरदस्त, बहुत खूबसूरत है। 18 वॉट का चार्जर है। 18 वोल्ट का है। हाँ। जबरदस्त। ये कार्ड रीडर है, ये हमारे नाम के नेटवर्क, इनकी भी चेकिंग वारंटी है। चेकिंग वारंटी है। हम मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, माइक लगा सकते हैं, जबरदस्त। यूएसबी लगा सकते हैं। बाकी हमारे पास ऑक्स केबल है ठीक है। 15 रुपए की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरमान भाई क्या हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सर। अच्छा अरमान ने बताया किस हवाले से काम करते हैं आप? सर मैं मोबाइल एक्सेसरीज के हवाले से काम करते हैं। हमारे पास हैंड फ्री बैटरी, चार्जर, स्पीकर्स और भी पावर बैंक्स, रिंग यानी लाइट। एक्सेसरीज के ऑल आइटम होते हैं, जी, मोबाइल के ऑल accessories, आइटम आपको हाँ, मिल जाती है। जी अच्छा दूसरी बात ये पूछनी थी, आप रिटेल में काम करते हैं या होलसेल के अंदर काम करते हैं? होलसेल में सर। होलसेल में काम जी, करते हैं। ठीक है। अच्छा अरमान भाई अपने आइटम दिखाइए, कौन कौन से आइटम्स आपके पास होते हैं? ठीक है सर। ठीक है। ये NST हमारा ब्रांड है। एनएसटी आपका ब्रांड है? जी ठीक है। NST और नेटवर्क हमारा ब्रांड है। ठीक है। NST के अंदर हम 6 मंथ की वारंटी देते हैं कस्टमर को। ठीक है। और जलना और टूटना, पानी में जाने की कोई वारंटी नहीं होती। बाकी चले नहीं, कोई मसला है, चलते रहते खराब है जो लेकर हम ठीक चेंज है। करके दे आप देंगे। चेंज करके दे देते हैं। और ये सीरियल नंबर का एक होता है कि ये सीरियल नंबर है, अंदर भी एक सीरियल नंबर लगा हुआ होगा, ठीक तो है। ही वारंटी क्लेम करते हैं। ये सेम होना चाहिए ठीक है। तो ही हम वारंटी क्लेम करके देंगे। जबरदस्त। और बाकी ये 18 वॉट का चार्जर है। 18 वोल्ट का है। हाँ, जबरदस्त। 18 वॉट का चार्जर है। और इसके अंदर टाइप सी भी है, आईफोन भी है। अच्छा तीनों मिल जाएंगे। जी। क्या प्राइस है? एंड्रॉइड इसके अंदर 600 रुपए का है और बाकी आईफोन और टाइप सी इसके अंदर पड़ेगा 650 650 650 इसके अंदर। ठीक है। ये वाले चार्जर आ जाते हैं, फिर ये वाला ये 500 रुपए का चार्जर है। ठीक है। ठीक है। फिर इसके अंदर आ जाते हैं ये वाला 750 रुपए का है। ठीक है। चार्जरों में आपको लग रहा होगा कि वो होलसेल में इतना महंगा क्यों? जो इसमें लिखा हुआ है, है। जो इसमें मतलब कि लिखा हुआ वो अंदर होगा, इस चीज की वारंटी है। अच्छा। 3 एम्पेयर लिखा हुआ 3 एम्पेयर होगा, 2 3 एम्पेयर लिखा हुआ 2 एम्पेयर होगा, ऐसे ही। और बाकी ये सारे लगे हुए हैं चार्जर। ठीक है। बाकी ये हमारा आ जाता है, ये वाला चार्जर आ जाता है। इनकी सिर्फ चेकिंग वारंटी होगी। चेकिंग वारंटी होती है। जी। ये टेक्नो के नाम से है, इसके अंदर वीवो भी है, ओप्पो भी है, इन्फिनिक्स भी है। ठीक है। ये वाला जो चार्जर पड़ता है, ये वाला पड़ता है हमारा 350 रुपए चार्जर। 350 रुपए। 350 रुपए चार्जर। ये 2.4 ओरिजिनल होगा, ठीक है। इस चीज की वारंटी है। इसके बाद आ जाते हैं, ये सारे सेम ही, इनमें कंपनी मिलेगी, इन्फिनिक्स मिल जाएगा, ओप्पो मिल जाएगा, टेक्नो, वीवो, सैमसंग अभी खत्म हो चुका है। बाकी फिर ये था आर्मसंस, ये हमारा खुद का माल है। ठीक है। इसकी भी 6 मंथ वारंटी है। 6 मंथ वारंटी है। जी। ठीक है। ये 450 रुपए का इसका डिजाइन देखें, जबरदस्त। मटेरियल देखें, 450 ये रुपए। 450। ये भी अच्छी क्वालिटी होती है। वो है जिसका 6 मंथ वारंटी मिली सर। हाँ इसकी भी तो अच्छी। इसके अंदर टाइप सी है, ठीक है। टाइप सी 500 रुपए का। टाइप सी 500 रुपए। जी। इसका भी देखें जरा, डिजाइन देखें, डिजाइन जरा चेक करें टाइप सी का। जबरदस्त। ठीक है। बाकी मैं रेट बता रहा हूँ, मैं मजीद इसमें अच्छे रेट कर दूंगा। क्या डिस्काउंट मजीद करेंगे आप? कर दूंगा, जिसकी क्वांटिटी ज्यादा होगी उसके हिसाब से मैं कर दूंगा। ठीक है। और बाकी ये है N22, ये भी हमारा मॉडल है, ये 350 रुपए का। ये 350 रुपए। जी। जबरदस्त। आपके ऑल आइटम्स की 6 महीने वारंटी होती है, यानी चार्जेस के अंदर NST में। एनएसटी में। हाँ। और ये आर्मसंस वाले, ये भी हमारा खुद का, ये भी हमारा ब्रांड है। ठीक है। नेटवर्क है, इसकी चेकिंग वारंटी है। चेकिंग वारंटी। वहां पर ही मतलब यहाँ से लेके गए अपने काउंटर पे कस्टमर को चेक करा देना है,
ठीक है। अगर कोई मसला है लेकर आ जाना है, जलने टूटने की तो नहीं होती इसकी। जलने टूटने की नहीं होती। बाकी कस्टमर घर पे लेके आता है, बोलता है ये मसला है वो मसला है, 10 मसले करके यूज करके लेकर आता है, ठीक है। तो उसकी कोई वारंटी उसकी नहीं। कोई वारंटी हाँ एनएसटी की जो है यूज की वारंटी, यूज करके वारंटी। लेकर आओ, यूजफुल मतलब ये होगा हम चेंज करके देंगे अगर ठीक है। वो सीरियल नंबर होगा, जला टूटा ना हो तो। ठीक है। बाकी हमारा नेटवर्क है ये नेटवर्क का है। जी, जबरदस्त। ये 250 रुपए का पड़ता है 250 रुपए का पड़ता है। जबरदस्त। इसकी चेकिंग होने। बाकी हमारे पास ये होते हैं कनेक्टर, स्प्लिटर नहीं है ये भाई, ये आपने आईफोन में लगाने के बाद आईफोन की हैंड फ्री चलाओ और चार्जिंग करो। जबरदस्त। ये कितने का? ये पड़ता है 160 रुपए का। 160 रुपए का। जबरदस्त। बाकी इसके बाद ये आया था यूएसबी वायरलेस डोंगर। ठीक है। ये आपने स्पीकर में लगाना, जिसमें पाकिस्तानी स्पीकर में उसमें ब्लूटूथ नहीं होता, ये लगा दिया आपने, ठीक है। आपका ब्लूटूथ बन जाएगा। अच्छा। हाँ, कार की टेप में लगा, पुरानी कार टेप उनके अंदर ब्लूटूथ नहीं होता है, किसी ये किसी लगाया। में। हाँ, ये लगाया आपने, ब्लूटूथ बन जाएगा। जबरदस्त हो गया। ये कितने का आइटम है? ये सर ये पड़ता है आपको 250 का। 250 का। जी, ये कार रीडर है, ये हमारे नाम के नेटवर्क, इनकी भी चेकिंग वारंटी है। चेकिंग वारंटी है। ठीक है। ये पत्ता 450 रुपए का। 450 का पत्ता। 450 रुपए का 10 पीस होता है इसमें, 10 एक पीस होता है। 45 रुपए का। 45 रुपए का। ये ओटीजी है OTG। जी, ठीक है। ये ओटीजी पड़ती है आपको 35 रुपए की। 35 रुपए की। जी। ठीक है। ये बाकी एलईडी लाइट है। ठीक है। लैपटॉप के लिए होती है। जी जी, ठीक ये है, 60 रुपए की बस। पड़ती है 60 रुपए की। जी। ठीक है। जबरदस्त हो गया। बाकी ये कनेक्टर है, ठीक है। ये कनेक्टर ऐसा है, इसमें आगे टाइप सी है, पीछे एंड्रॉइड लगा सकते हैं आप। अच्छा। एंड्रॉइड से टाइप सी ना, कोई के लंबी चार्जर नहीं लेने की, एंड्रॉइड आपके पास चार्जर आपने पीछे लगाया, आपने टाइप सी बना दिया। जबरदस्त हो गया। ये वाला, और ये इतना मतलब कि सस्ता है, केबल भी आप लेने जाओगे 150-200 रुपए की लेने जाओगे, ठीक है। 50 रुपए का, 50 रुपए में आपका दो चार्जर होगा। 2 चार्जर। जबरदस्त हो गया। बाकी ये एयरपोर्ट्स के कवर है, आते हैं एयरपोर्ट्स के, इसके अंदर ये इसमें 2 ऑप्शन है। एक तो ये हैंड वाला, ये ब्रेसलेट बना सकते हैं आप, इसको अपने हाथ में डाल दिया, और ये जो बड़ा वाला है इसको अब गले का हार बना सकते गले का हार बना लो। हैं। जबरदस्त। ये आपने, मैं आपको दिखाता हूँ बना के भी, ये आपने लिया और ये आपने गले करके बना लिया और ये एयरपोर्ट्स डाल दिया। जबरदस्त हो गया। इसके बाद ये ऑक्स आ जाती है, ये ऑक्स 100 रुपए की हमारी, ये जबरदस्त। पूरी ये मेटल की सब मेटल में ये ऑक्स पूरी है, मेटल की बनी हुई है, तो खराब नहीं होगी ये। कोई खराब नहीं की। जबरदस्त। नेटवर्क चेकिंग वारंटी है, 100 रुपए की। जबरदस्त। फिर इसके बाद ये हमारी नेटवर्क की बाद ये टाइप सी में, ये 1.5 मीटर है 1.5 मीटर की है। जी, जबरदस्त। पूरी 1.5 मीटर की, जबरदस्त हो और गया। पक्की 3.4 एम्पेयर की है 3.4 एम्पेयर जी। जबरदस्त हो गया। तो क्या प्राइस है? ये सर, इसके प्राइस पड़ते हैं आपको 200 रुपए। 200। ये वाली। ठीक है। और ये कार चार्जर है आईफोन का, ये 150 रुपए का, जबरदस्त। रिमैक्स के नाम से 150 रुपए का 150 आईफोन है। आईफोन का। जबरदस्त। और इसके अलावा हमारे पास ये केसिंग से हाउसिंग, ठीक है। ठीक है, ये बिना हड्डी के हैं, बिना हड्डी के। ये फ्रंट बैक होता है इसके अंदर। ये केसिंग का जमाना चला नहीं गया। बहुत चलती हैं अभी भी, बाहर के लोग उठाते हैं ना, उनके पास तो नोकिया चलते हैं अभी। अच्छा। अभी भी आ रहे हैं 125 2020 नए मोबाइल भी तो आना हमारे पास नए हिसाब से भी। हम तो मोबाइल भूल ही गए। अभी ये हमारे हाई कॉपी हड्डी वाली, ठीक है। तो इसमें सारे हमने मॉडल मंगाए, 3310 है, 6310 है, 2021 का अभी जो अच्छा। लॉन्च हुआ था, 6300 है, बहुत सारे मॉडल हैं, सारे आपको मिलेंगे हड्डी वाले भाई, ठीक है। और बहुत चलती हैं अभी भी, अच्छा, अभी भी चलती है। बहुत चलती हैं। आप आ जाए, बाकी मैं आपको दिखा दूं। बाकी हमारे पास ऑक्स केबल है, ठीक है। 15 रुपए की, 15 रुपए की। 15 रुपए की जबरदस्त हो ऑक्स गया। केबल है हमारे। ये होल्डर है, ये होल्डर है। ये स्टैंड पे लग जाता है, सेल्फी स्टिक पे लग जाता है, ठीक है। 45 रुपए का सर। 45 रुपए जी। जबरदस्त हो गया। ये 250 रुपए का है। ये क्या चीज है? ये यंग टेन का, ये भी होल्डर ही है, ये भी होल्डर मोबाइल लगाया आपने। ठीक है।
बाकी ये N70 केबल है, 970 N70 लेकिन वाली, जबरदस्त। ये 30 रुपए की है। 30 रुपए की है। बाकी ये केबल है, ये कौन सा केबल है? ये एंड्रॉइड की केबल है एंड्रॉइड की। जी, ठीक है, 45 रुपए की केबल है। 45 रुपए। 45 अच्छा, इनकी क्वालिटी अच्छी होती है? बहुत अच्छी होती है। अगर इससे भी अच्छी चाहिए तो फिर वो NST में आ जाए, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ये हमारे नेटवर्क की है, ये देख लें, ठीक है, ये प्योर कॉपर में शील्ड है, इसकी 6 पीस में अभी वो भी दिखाता हूँ आपको। ठीक है। ये रही, इसकी चेकिंग वारंटी भी होगी चेकिंग वारंटी होगी। और रेट 95, और 95 में प्योर कॉपर शील्ड वाली केबल में आपको दिखाता हूँ। ये शील्ड है, ये प्योर कॉपर में, प्योर कॉपर में। जी। और 1 2 3 और ये 4 केबल है। जबरदस्त। ओरिजिनल 3 एम्पेयर केबल सिर्फ 95 में, 95। और ये रिटेल 200 की होती है। ठीक है।